हेलो एवरीवन। आज हम बात करेंगे तुलसी ड्रॉप्स के नेचुरल विंटर बेनिफिट्स की। 1. इम्यूनिटी बूस्ट। तुलसी ड्रॉप्स बॉडी की इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। विंटर में सर्दी जुकाम से बचने के लिए ये बहुत इफेक्टिव है। 2. कोल्ड एंड कॉफ रिलीफ। 1 ग्लास वार्म वाटर में 2 to 3 ड्रॉप्स मिलाकर पिएं। ये सोर थ्रोट, कॉफ और ब्लॉक नोज को ठीक करता है। 3. डाइजेशन सपोर्ट। डेली एम्प्टी स्टमक 1 glass warm water plus 2 drops mix करके ले। डाइजेशन इम्प्रूव होता है, ब्लोटिंग कम होती है। 4. स्ट्रेस रिलीफ। तुलसी नेचुरल स्ट्रेस रिलीवर भी होता है, बॉडी को रिलैक्स भी करता है। 5. स्किन ग्लो। 2 drops वाटर में मिक्स करके डेली यूज करने से स्किन क्लीन होती है, एक्ने कम होते हैं। Precautions. Pregnant women, lactating mothers और 5 साल से छोटे बच्चों को बिना डॉक्टर एडवाइस तुलसी ड्रॉप्स न दें।